तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में एवरीथिंग पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक हेडफोन आया था, इसका चार्जिंग जो ख़राब था। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पूरा जंग खाया हुआ है, ये चार्ज नहीं ले रहा था। तो हमें ये इसे चेंज करना था, तो आज हमने इसे चेंज कर दिया। अब ये कंटिन्यू प्रॉपर वर्क कर रहा है। देखिए जैसे कि हम इसे चालू करते हैं तो ये चालू हो जाएगा। देखिए जैसे चालू हो गया। चलिए मिलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह आप हमें लाइक सपोर्ट करते रहे। धन्यवाद।